जिंदगी एक बार तुम्हें मिलती है इंसान को, बार बार ऐसे नहीं मिलती। अभी तो शुरू भी नहीं हुआ था, पहले से ही है। अस्सलाम वालेकुम। रात को मैं लेट पहुंचा था, कैंप लगाया इधर मून रेस्टोरेंट के बाहर, जो पार्किंग वाली जगह। दोस्त भी हैं 2-3-4, उन्होंने हेल्प की कैंप लगाने में। प्लान तो यही है कि नूरी टॉप जाने का। अगर रास्ता खुला हुआ तो नूरी टॉप जाएंगे, नहीं तो स्पट वैली जाएंगे इंशाल्लाह। रेस्टोरेंट में चलो आज पराठा ट्राई करते हैं। ऑमलेट तो ऐसे सही लगा, पराठा भी ठीक है। मून रेस्टोरेंट से तकरीबन 24 किलोमीटर बता रहा है, 1 घंटा। हम देखते हैं कितनी देर लगती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नाश्ता हमने कर लिया मून रेस्टोरेंट से। अस्सलाम वालेकुम। पेट्रोल है जी? पेट्रोल? पेट्रोल वो सामने मोड़ मुड़ेंगे ना, आगे बिस्मिल्लाह होटल आएगा, वहाँ पे मिलेगा। नीचे? नहीं, इसी रोड पे मिलेगा, तो थोड़ा सा 1 मिनट का रास्ता है। अच्छा, तो नूरी वाटरफॉल का रास्ता किधर? जी नूरी ये नीचे से जा। रास्ता खुला? ये रास्ता खुला? रास्ता खुला है, रास्ता कच्चा है सारा। बाइक जा सकती है? बाइक जाती है, इस दफ़ा रास्ता अच्छा है। और कहाँ से आ रहे हो भाई? गुजरावाला से। कहाँ से आ रहे हो? हाँ जी, कहाँ से आ रहे हो? नूरी वाटरफॉल, नूरी टॉप। चैनल है आपका? रुत ट्रैवलिंग। अच्छा, जी हम आ रहे हैं। हाँ जी, आ रहा, वीडियो बन रही है। चलें ठीक है। अस्सलाम वालेकुम। नूरी टॉप जा सकते हैं? यार नूरी टॉप मोटरसाइकिल है आपके पास? जी। कल भी ये हमारी इधर से जीप 4-5 जाती हैं, फिर उनके साथ 1-2 बंदे हम जाते हैं नूरी टॉप पटना। कितने बजे जाती है? अमूमन 10-11 बजे जाते हैं। 10-11 बजे? चलो मैं वेट कर लेता हूँ, कोई बात नहीं। तो आज हमारा जो स्कूटी वाला नहीं जाएगा। स्कूटी वाला नहीं जाएगा क्योंकि आज इधर एक थोड़ी इमरजेंसी उधर जाने। वैसे अगर सर से मैं बात करता हूँ, अगर जीप जाती तो जीप में मैं सामान रख लूँगा, तो मैं उनके साथ साथ पीछे पीछे। लेकिन वो लेकर नहीं जाते हैं। चलो आप रख लेना उनके साथ किसी तरह। अच्छा। दूसरा ये आप अकेले हो ना? हाँ जी। उधर जाते हैं मोटरसाइकिल वाले 10-12-15 लोग भी, कल भी गए, परसों भी गए, आते भी हैं। उधर कोई नाला पानी है ना नूरी टॉप से आगे, वो ज़्यादा है और उससे खतरा होता है मोटरसाइकिल गिरने का। 2 बंदे वहाँ आगे पीछे से पकड़ कर मार। हाँ जी, इसलिए मैं कह रहा हूँ चलो जीप वाले के साथ। जी तो नूरी टॉप फिर वापस उधर से नीचे जब जाओ तो तब पानी ज़्यादा? पानी ज़्यादा है, थोड़ा सा। वो 2 बंदे वहाँ आगे पीछे से पकड़ कर गुजार ले। नहीं, वो बाइक गुजारने का कुछ मसला नहीं है मुझे, गुजार लोगे? मैं गुजार लूँगा बस। तो नहीं हो आप? हाँ, यूट्यूबर हूँ। कौन सा चैनल है? ट्रुथ ट्रैवलिंग। आपकी गाड़ी बिल्कुल है हाँ यार, जी, बिल्कुल फिट है। इधर से जब जाते हैं ना 5-7 2-3, क्योंकि रास्ता बहुत ख़राब है, आपका कोई भी मसला हो तो क्या करोगे? 2-4 लोग हों तो फिर नहीं, मैं किसी के साथ जाना चाह रहा हूँ ना। मैं कह रहा हूँ कि चलो जीप जाएगी ना कोई, फिर उसके साथ चले जाऊँ। अगर मैं वेट करना चाह रहा हूँ, वेट भी कर लूँगा इधर। सर नूरी टॉप जुड़ना था ना, नूरी टॉप से आगे जाओगे? हाँ जी, मैं शारदा जाऊँगा। ये जुड़ना चाहिए, यूट्यूबर है। ये भी यूट्यूबर है। इसको मैं है तू कला ना जो लग देंगे मोटरसाइकिल 10-12 बंदे हों, आगे पीछे मामला तो नहीं। अकेले मत जाओ यार। अकेले नहीं। मैं कह रहा हूँ कि जीप जाएगी ना तब मैं जाऊँगा। इधर मैं बात तो नहीं है, जीप तो टॉप तक जाएगी। जीप नूरी टॉप तक जाएगी, लेकिन वो उसका एक सिस्टम लादा होता है, वो रेंट पर वो लोग लेकर जाते हैं। मतलब यार, जिंदगी एक बार तुम्हें मिलती है इंसान को, बार बार ऐसे नहीं मिलती। आगे आप इसमें रिस्क क्या? 3-4 लोग हो ना यार। नहीं, रिस्क क्या है इस बात? इसमें 2 रिस्क। एक तो रास्ता खराब है, रोड खराब है, रिस्क ये। दूसरा ये ऊपर बिल्कुल वीरान इलाका है ना, कुछ पता नहीं है। और 2 वाक़ये हुए हैं ना, इस वजह से लूट मार होती है। हाँ। लूट मार होती है।
ठीक। एक दो वाक़ये इस तरह हुए हैं। फिर इसी मौसम का भी नहीं पता चलता है, अचानक बारिश हो जाती है। नहीं सामान मेरे पास सब कुछ है, बारिश का भी सारा, बस ये लूट मार के बस कुछ है कोई, इसलिए मैं कह रहा हूँ छोटी गाड़ी अगर जीप जाएगी ना सिक्योरिटी का साथ, अगर नूरी टाप तक जीप जाती है उसके बाद कितना रास्ता रह जाता है? 3.5 घंटे आपको लगेंगे शारदा के। शारदा तक? हाँ, तो 2 इधर से ऊपर ठीक है तक। भाई, आप जाने हैं तो जाएं, ठीक है, एंट्री करा दें, तो बाकी नहीं जाना है तो इधर से जाएं, हम मशवरा नहीं देते। ठीक है, आ जाओ, मशवरा नहीं दे सकते, कंफर्म नहीं कह सकते क्योंकि रोड गंदा है। पेट्रोल है? यस सर। पेट्रोल है अल्हम्दुलिल्लाह। अगर सिर्फ नाला पार करवाएंगे? नहीं, नाले का इधर से सफ़र भी बहुत ज़्यादा है ना। अच्छा ये इधर से 18 किलोमीटर नूरी टाप से उतर के फिर नीचे वो जो नाला आता है ना, जी जी। उसमें से जीप बड़ी मुश्किल से चढ़ती है। अच्छा जी, पानी का बहाव बहुत तेज है आजकल। कल मोटरसाइकिल तो 3 उधर खराब थी, फिर हम उधर से ले कल एक बाइक उधर से गाड़ी लेके आई है, 2 इधर से लेके गई है, उस नाले से पार करके आई। जीप पे रख के फिर पार करवाया? जी जी, वैसे नहीं पार हुआ? पानी का बहाव ही इतना है। पानी रोड से उठता नहीं सर। कल उधर से भी नहीं आ सके, उधर के भी लाद के लेके आई है गाड़ी। उधर से भी लोड करके लेके आई हैं। पैसे बहुत ज़्यादा मांग रहे हैं, कम करें। असल में सर यकीन मानोगे, आप मेहमान हैं, आपसे नजायज़ आप रास्ता देखेंगे, वहाँ तक का सफ़र आप देखेंगे, ठीक है। नूरी टाप से भी नीचे उतर के 7,500-8 हज़ार रुपये इस टाइम नूरी टाप गए। अच्छा ऐसा नहीं हो सकता अगर मैं उधर वेट कर लेता हूँ, नूरी टाप के लिए कोई आप गाड़ी लेके जाएं उधर तो उधर जाके मुझे लोड करवा लें, उधर से मुझे नाला पार करवा दें, ये बात ये ऐसा हो सकता है? वो सवारी उधर उतार दे, हाँ वो सवारी अपना उधर उतार enjoy दे, करे, वो तब तक तो वो एंजॉय करें, तब तक वो मुझे नाले क्रॉस ये करवा हो सकता है। तो वो फिर वो सवारी है जीप की ना, वो अगर इस तरह हो जाता है ना तो हाँ ये जी। सबसे बेस्ट ये है। मेरे लिए भी इजी हो जाएगा। आधा पौना घंटा वेट कर ले। हाँ जी, थोड़ा वो आपका मैं खर्चा वेट कम करने हो के लिए जाएगा। तैयार हूँ। चलेंगे इधर से रास्ता जाते हैं जलखड़ से नूरी टाप के लिए। हम वो एक जीप जा रही है नूरी टाप, हम इसके पीछे पीछे जाएंगे, इंशाल्लाह इसके साथ रहने की कोशिश करेंगे, बाकी देखते हैं आगे क्या सीन बनता है। अब कोई जीप वाला तो नहीं मानना कि ऐसे उधर जाके मुझे बिठाएगा तो सामान उधर लोड कर लेगा तो आगे मुझे शारदा से जो नाला है वो पार करवा देगा। लेकिन अब ये प्लान है कि मैं नूरी टाप तक जाऊंगा, देखेंगे नूरी टाप तक जा सकता हूँ तो अकेला तो ठीक है, न तो फिर नूरी टाप पे इंशाल्लाह लाजमी जाऊंगा जैसे भी हुआ, क्योंकि सामान मेरे पास ज़्यादा है तो उसके बाद उधर नाला क्रॉस करना भी इधर मुश्किल हो जाना। नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह जाएंगे शारदा की तरफ से। वादी हो और ये खतरनाक पुल ना हो नहीं सकता, लकड़ी रखी हुई है ऐसे ही जगह जगह से, विरल विरल सी बनी हुई है, जगह जगह से खाली है जगह। हम चलते हैं देखते हैं और आपको दिखाते हैं क्या सीन है। ये देखें क्या ये जगह जगह से खाली है, लकड़ी रखी हुई है। ठीक है, बेहतर है, चलें जा सकते हैं, गुजर सकते हैं इसमें से। आवाज़ आ रही थी, मैं कह रहा हूँ पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ आ रही है, अभी तो शुरू भी नहीं हुआ था, पहले से ये काम डल गया। चलो इसको दोबारा से ठीक करके बांधते। सुबह ही जब मैं बांध रहा था तब मुझे लग रहा था कि ये सही नहीं बांधा गया, अब इसको ना ज़रा दोबारा अच्छे से टाइट करके बांधते। ले जी, दोबारा बांध दिया, उम्मीद तो अब नहीं खुलेगा। चलें जी, अल्लाह का नाम लेना।
शुक्र से बिस्मिल्लाह सुब्हानल्लाह सखरना हाज़ा मा कुन्ना नअमल व इन्ना इलैहि पहली चढ़ाई ज़रा डिफ़िकल्ट सी आ गई है। मिट्टी ये पानी की वजह से ना तब सही जोर नहीं पकड़ती, इस वजह से बाइक ज़्यादा जोर मांग रही है। शाबाश शाबाश चढ़ जा चढ़ जा चढ़ जा। नहीं जी, चढ़ गया अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी देर से इसी तरह का रास्ता आ रहा है। ये मिट्टी है, पत्थर वगैरह तो नहीं है, सारा इसी तरह का ऐसे रास्ता आ रहा है। ये तो माशाल्लाह ठीक है रोड, इधर से तो जा सकता है ऐसे बाइक पे। ये देखें, वो आगे बादल है, मैं जिस तरह हूँ उधर धूप है, वो आगे बादल नज़र आ रहे हैं। ये सारी वादी बनी हुई है, आगे सारे काले बादल छाए हुए हैं। ये देखो इधर, ये नीचे से हट बने हुए हैं, लोग हैं अंदर नीचे। अब ये पैर रास्ता हो गया, पत्थर है, मिट्टी है, पानी से आ रहा है ऊपर। ये जरा टफ हो गया इधर से, और चढ़ाई भी बहुत ज्यादा है। अस्सलाम वालेकुम। रास्ता दे दो।
ये नूरी लेक जो है ना, इधर से पानी आ रहा है नूरी लेक से। इस पहाड़ के पीछे नूरी लेक है, ये सीन है। ओह, ये पैच बहुत ही मुश्किल है। वो उधर इधर तक ले के आऊँ अभी उतर के पैदल। ये बड़े बड़े पत्थर हैं, इधर से पर जाना बहुत मुश्किल है। पैदल चलते हैं, देखते हैं आगे सीन पैदल है। गाड़ी इधर ही खड़ी रखते हैं, उम्मीद है कुछ भी नहीं होगा। ये क्रेन बड़ा हटाने के लिए, पत्थर हटाने के लिए
पहुंची तो हुई है, रास्ता काफ़ी हद तक क्लियर है। जिधर बाइक खड़ी गई थी वही पैच जरा मुश्किल है, उधर से पत्थर उठाने वाले। सुभान अल्लाह। इधर से भी बाइक उतारना मुश्किल हो जाएगा। बाइक उधर खड़ी कर दी पैदल, ओ ऊपर जाना स्टॉप पे, ये साड़ी चढ़ाई, वो ऊपर से ये नीचे इधर से आना, इधर से जीपें खड़ी हैं, मेरे ख्याल से यही टॉप है। हर तरफ बड़ा है। इधर इन पहाड़ों के पीछे नूरी लेक है, ये इस पहाड़ के पीछे, ये इस पहाड़ के पीछे, इन दोनों में से एक। ये हम आगे नूरी टॉप, हर तरफ बड़ा है। ये थी ना मार्म से आगे तीन ही जीपा यहीं पे गुजरी थी, मेरे ख्याल से 4 थी या 3 थी, ये तीनों ये खड़ी है। बस ये सीन है। नूरी लेक के लिए जाने के लिए फिर 2-3 और घंटे चाहिए और सारी बर्फ़ वाली है। अगले मंथ आना चाहिए जुलाई में। जुलाई में ये सीन फिर भी बर्फ़ थोड़ी कम होगी तो फिर जा सकते हैं। इस पहाड़ के पीछे शायद इधर नूरी लेक मैप पे अगर देखा जाए तो इन दोनों पहाड़ों पे शो करवाते हैं कि इन दोनों के पहाड़ के पीछे कोई एक व्लॉग मैंने देखा था नूरी टॉप का, नूरी लेक का, वो तकरीबन कह रहा 2 घंटे में पहुंची थी इधर नूरी टॉप से नूरी लेक तक। इधर को रास्ता शारदा के लिए निकल जाता है, मतलब इधर से आएंगे तो शारदा, ये नूरी टॉप होगा ऐसे। तीन ही जीपें आई हैं बस आज के दिन 13 जून 2025। टाइम हो रहा है तकरीबन 12:30, मेरे ख्याल से आधा पौना घंटा ये स्टे किया है। वो कुछ लोग आ रहे हैं मेरे ख्याल से नूरी लेक पर गए होंगे, 2-3 वो हैं, एक इस तरफ से आ रहा है। मैंने इनसे लिफ्ट ले लिया, बाइक में ही नीचे तो बोला है कि थोड़ी सी नीचे जा, तब बाइक मेरी खड़ी है तो मुझे बैठा लिया नीचे बाइक तक उन्होंने और उतार दिया। 2 जीपी और आ गई, वो आगे गुजरी।
टाइम लगता है इधर से? 1.5 घंटा। सिर्फ चढ़ाई बताई है कि चढ़ाई भी आती है? बस ऐसे ही है जैसे पीछे आप हैं। अब मैं नीचे सिर्फ नीचे को जाना है कि ऊपर को भी चढ़ाई है? नहीं नीचे ही कर जाना है। नीचे की जाना है। इस तरह सीधा सीधे इस जगह से चढ़ाई है। ठीक है। इधर से नहीं चढ़ा आपको। हाँ ये पत्थर ये ज़्यादा रात का रास्ता। इधर से जीप बड़ी मुश्किल से चढ़ती है। हाँ जी इधर ही मैं बस बहुत शुक्रिया बकरवाल वाले। नूरी टाप की तरफ जाते हुए बकरवाल। ये काले बादल शुरू हो गए हैं, पीछे सारा साफ है, आगे काले बादल है, इधर भी बारिश हो रही है थोड़ी थोड़ी, पर मेरा बिल्कुल साफ है। आगे बारिश बहुत तेज़ हो रही होगी, अभी मेरे ख्याल से रुक जाना चाहिए, लेकिन ये स्टॉप नहीं है। इधर से हम आगे कश्मीर जा सकते हैं, इधर से जा भी सकते हैं। और फिर रास्ते में लीक पानी आता है, उसमें से शादरा हमने जाना है। लेकिन वो कह रहे हैं कि मैं उस तरह गया नहीं हूँ, मैं इसलिए नूरी टाप तक गया हूँ। चले ठीक हो। कितने टाइम में पहुंचे? नूरी टाप में बाइक पे 2.5 घंटे लगे हैं 2.5 घंटे में। तकरीबन। वो जीप वाले बोलते हैं 1.5 घंटा, लेकिन 2.5 घंटे ही लगते हैं। मुश्किल हो जानी है, लेकिन जा सकते हैं। रेस्टोरेंट मैं क्या आज बिरयानी चेक करते, माशाल्लाह बिरयानी बहुत अच्छी बनाई हुई है। इधर हम टेंट लगाते हैं, लगे हुए हैं 2-4 टेंट। लास्ट टाइम भी जब दोस्तों के साथ लगाया था इधर ही लगाया था टेंट, इस जगह पे।